रिमोटवा को लड़कन के हाथ में नहीं जाना चाहिए। लड़कन के हाथ में अगर ये गया ना तो ये एशिया को लाख कर देंगे। सो हेलो भाई, आज हम आए हुए हैं चित्तेपुर पुलवा पे। सामने जो आपको डबल इन्वर्टर एसी दिख रही है, कस्टमर का कंप्लेन क्या है, इसमें कूलिंग नहीं करी। अभी 6 महीना पहले एसी इंस्टॉल हुई, हमारे सामने कंपनी वाले आकर इंस्टॉल किए हैं। तो आज हम आए हैं एसी को चेक करने के लिए। कस्टमर का कंप्लेन है, जो हवा आती है फरफराहट की आती है और कूलिंग बहुत कम होती है। इसमें प्रॉब्लम क्या अभी हम आप सबको बताएंगे, क्योंकि नई नई एसी जब लगी रहती है कस्टमर को कुछ नहीं पता रहता है इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो अभी हम बताते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। अभी देखो यहाँ पे हम ऊपर की तरफ इस सीढ़ी द्वारा ऊपर की तरफ चढ़ रहे हैं और यहाँ पे देखिए इसका फिल्टर पूरा ब्लॉक हुआ है। यहाँ पे देखिए, अब देखिए कस्टमर जब फिल्टर क्लीन करेंगे ही नहीं तो कूलिंग कहाँ से करेगी एसी। जब ये फिल्टरवा क्लीन होगा तभी ना कूलिंगिया करेगी एसी। जब ये फिल्टरवा क्लीन ही नहीं रहेगा तो एसी कूलिंगिया कहाँ से करेगी। तो अभी इसको हम क्लीन करते हैं, उसके बाद ऊपर की तरफ लगाते हैं और कस्टमर को एकदम फुल कूलिंग एसी को करवा कर 10 से 15 मिनट यहाँ पे रुकेंगे, करवा कर हम यहाँ से तब निकलेंगे। यहाँ पे देखिए फिल्टरवा को एकदम हम क्लीन करवा लिए हैं और सामने जो एसिया आपको दिख रही है एसिया पे भी लगा देंगे और रूमवा एकदम बढ़िया से कूल हो जाएगा। तो कस्टमर जो नए नए एसी लगाते हैं तो जो भी टेक्नीशियन यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं उनको समझाना चाहिए, लेकिन टेक्नीशियन समझाते नहीं है और कस्टमर वही तब फिर बार बार कंप्लेन करते हैं। तो इसीलिए जो भाई एसी को इंस्टॉल करता है नए घर में तो टेक्नीशियन को जरूर बताना चाहिए, ये फिल्टरवा को साफ करना चाहिए। और ये रिमोटवा जो है, रिमोटवा को लड़कन के हाथ में नहीं जाना चाहिए। लड़कन के हाथ में अगर ये गया ना तो ये एशिया को लाख कर देंगे और कूलिंगिया नहीं करेगी तो कस्टमर बार बार कंप्लेंट ठोकेंगे कूलिंगिया हमारी एसी नहीं कर रही है। अब चलते हैं इसको लगाते हैं।